प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम ए से लेकर जेड तक कैपिटल एबीसीडी पढ़ेंगे और हम 1 से लेकर 10 तक काउंटिंग सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये है रेड कलर, ग्रीन कलर, पिंक कलर, ब्लू कलर, पर्पल कलर, येलो कलर, व्हाइट कलर, ब्लैक कलर, ऑरेंज कलर और ये है ब्राउन कलर। ये है बच्चों ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट। ये है बच्चों डी फॉर डॉग, ई फॉर elephant, F for fish, G for grapes, H for horse, I for ice cream, J for joker, K for kite, L for lion, M for monkey, N for nose, O for orange, P for parrot, Q for queen, R for rabbit, S for sun, T for tiger, U for umbrella, V for van, W for watch, X for xylophone, Y for yak और ये है बच्चों Z for zebra। अब हम बच्चों काउंटिंग पढ़ेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये है बच्चों 10। मेरे साथ रिपीट करेंगे। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z 1 2 3 4 5 6 7 8
9, 10। अब हम बच्चों नेशनल सिंबल्स नेम, राष्ट्रीय चिन्हों के नाम पढ़ेंगे। ये है बच्चों नेशनल फ्लैग। नेशनल फ्लैग को हम हिंदी में हमारा राष्ट्रीय ध्वज कहते हैं और हमारा राष्ट्रीय ध्वज कौन सा है? तिरंगा। N A T I O N A L नेशनल। F L A G फ्लैग। नेशनल फ्लैग कौन सा है हमारा बच्चों? तिरंगा। नेशनल फ्लैग को हम राष्ट्रीय ध्वज कहते हैं। ये है बच्चों नेशनल बर्ड। नेशनल बर्ड कौन सी है हमारी? पीकॉक। पीकॉक मीन्स मोर। N A T I O N A L नेशनल। B I R D बर्ड। नेशनल बर्ड हमारी कौन सी है बच्चों? मोर। मोर को हम पीकॉक भी कहते हैं। ये है बच्चों नेशनल स्पोर्ट। नेशनल स्पोर्ट्स मीन्स राष्ट्रीय खेल कौन सा है? राष्ट्रीय खेल है हमारा हॉकी। N A T I O N A L नेशनल। S P O R T स्पोर्ट। नेशनल स्पोर्ट कौन सा है हमारा? हॉकी। राष्ट्रीय खेल हमारा हॉकी है। ये है बच्चों नेशनल फ्रूट। नेशनल फ्रूट मीन्स राष्ट्रीय फल हमारा कौन सा है? आम। आम मीन्स मैंगो। N A T I O N A L नेशनल। F R U I T फ्रूट। नेशनल फ्रूट है हमारा बच्चों आम। राष्ट्रीय फल हमारा आम है। ये है बच्चों नेशनल फ्लावर। नेशनल फ्लावर हमारा कौन सा है? कमल। नेशनल फ्लावर मीन्स राष्ट्रीय पुष्प। N A T I O N A L नेशनल। F L O W E R फ्लावर। नेशनल फ्लावर मीन्स कमल। कमल मीन्स लोटस। तो हमारा राष्ट्रीय पुष्प क्या है बच्चों? लोटस यानी कमल। तो आज हमने ABCD सीखा, 1 से लेकर 10 तक काउंटिंग सीखा और हमने नेशनल सिंबल्स, राष्ट्रीय चिन्हों के नाम पढ़ना सीखे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।